जो चोर चोरी करते हैं, आज उनका पापड़ बनने वाला है। बच्चों, आज चोर हमारी लाल गाड़ी चोरी कर ले गया है। बच्चों, चोर को ढूंढते हैं, चलो। ये रहा कार चोर। उसे देखने से पहले चोर का तो पास। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे, जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। बाप रे, इन सबका तो कचूमर बन गया।